दरबार की जय। माई मेरी सच्चियाँ जोता वाली माता आपकी सदा जय। दुर्गा स्तुति का पहला अध्याय आरंभ। वंदे गौरी गणपति शंकर और हनुमान, राम नाम प्रभाव से है सबका कल्याण। गुरुदेव के चरणों की रज मस्तक पे लगाऊं, शारदा माता की कृपा लेखनी का वर पाऊं। नमो नारायण दास जी विप्रन कुल संगार, पूज्य पिता की कृपा से उपजे शुद्ध विचार। हिंदू सनत समाज को बंधु भगवत मेघ, जिनकी संगत से हुए उल्टे सीधे लेख। आदि शक्ति की वंदना करके शीश झुकाऊं, सप्तशती के पाठ की भाषा सरल बनाऊं। क्षमा करे विद्वान सब जान मुझे अनजान, चरणों की रज चाहता बालक भक्त नादान। घर घर दुर्गा पाठ का हो जाए प्रचार, आदि शक्ति की कृपा से होगा बेड़ा पार। कलयुग प्रकट कियो निज डेरा कर्मों के वश, कष्ट घने चिंता अगन में निज दिन, जरहि प्रभु का सिमरण कभू न करहि। यह स्तुति लिखी तिनके कारण, दुख नाशक और कष्ट निवारण। मारकंडे ऋषि करे बखाना, संत सुनई लावे निज ध्याना। सवा रोचिप नामक मनवंतर में, सुरथ नामी राजा जग भर में। राज करत जब पड़ी लड़ाई, युद्ध में मरी सभी कटकाई। राजा प्राण लिए तब भागा, राजकोष परिवार त्यागा। सचिवन बांट्यो सभी खजाना, राजन मर्म यह वन में जाना। सुनी खबर अति भयो उदासा, राजपाट से हुआ निराश। भटकत आयो एक बिन माही, मेघा मुनि के आश्रम जाही। मेघा मुनि का आश्रम था कल्याण निवास, रहने लगा सूरत वहाँ बन संतन का दास। एक दिन आया राजा को अपने राज्य का ध्यान, चुपके आश्रम से निकल पहुँचा वन में आन। वन में शोक अति उपजाए, निज नैन से नीर बहाए। पुर ममता अति ही दुख लागा, अपने आप को जान अभागा। मन में राजन करे विचारा, कर मन वश पायो दुख भारा। रहे न नौकर आज्ञाकारी, गए राजधानी भी सारे। विघ्ना मोह्यो भयो विपरीता, निज दिन रहूं विपन भय भीता। देव करोगे कभू सहाय, काटो मोरी विपदा सिराई। सोचत सोच रयो भुआला, आयो वैश्य एक तही काला। तिन राजा को कीन प्रणामा, वैश्य समाधि कहो निज नामा। राजा कहे समाधि से कारण तो बतलाओ, दुखी मन मलिन से क्यों इस वन में आए। आह भरी उस वैश्य ने बोला हो बेचैन, सुमिरन कर निज दुख का भर आए जल नैन। अवश्य कष्ट मन का कह डाला, पुत्रों ने है घर से निकाला। छीन लियो धन संपत्ति मेरी, मोरी जान विपद ने घेरी। घर से धक्के खावन आया, नारी ने भी दगा कमाया। संबंधी सवजन सब त्यागे, दुख पावेंगे जीव अभागे। फिर भी मन में धीर न आवे, ममतावश हरदम कल पावे। मेरे रिश्तेदारों ने किया नीचों का काम, फिर भी उनके बिना न आए मुझे आराम। सूरत ने कहा मेरा भी ख्याल ऐसा, तुम्हारा हुआ ममतावश हाल जैसा। चले दोनों दुखिया मुनि आश्रम आए, चरण सिर नवाकर वचन ये सुनाए। ऋषिराज कर कृपा बतलाइएगा, इसमें भेद जीवन का समझाइएगा। जिन्होंने हमारा निरादर किया है, हमें हर जगह ही बेआदर किया है। लिया छीन धन सर्वस्व है जो, किया खाने तक से भी बेबस है जो। ये मन फिर भी क्यों उनको अपनाता है, उन्हीं के लिए क्यों यह घबराता है। हमारा यह मोह तो छुड़ा दीजिएगा, हमें अपने चरणों में लगा लीजिएगा। विनती उनकी मानकर मेघा ऋषि सुजान, उनके धीरज के लिए कहिए आत्मज्ञान। यह मोह ममता अति दुखदाई, सदा रहे जीवों में समाई। पशु पक्षी नर देव गंधर्वा, ममता वंश पावे दुख सर्वा। ग्रह संबंधी पुत्रो नारी, सबने ममता झूठी डारी। यद्यपि झूठ मगर न छूटे, इसी के कारण कर्म है फूटे। ममता वंश चिड़ी चोक चुगावे, भूखी रहे बच्चों को खिलावे। ममता ने बांधे सब प्राणी, ब्राह्मण डोंगे राजा रानी। ममता ने जग को बोराया, हर प्राणी का ज्ञान भुलाया। ज्ञान बिना हर जीव दुखारी, आए सर पर विपदा भारी। तुमको ज्ञान यथार्थ नाही, तभी तो दुख मानो मनमाही। पुत्र करे माँ बाप को लाख बार धिक्कार, मात पिता छोड़े नहीं फिर भी झूठा प्यार। योग निद्रा इसी तो ममता का है नाम, जीवों को कर रखा इसी ने है बेआराम। भगवान विष्णु की शक्ति है, भक्तों की खातिर भक्ति है। महामाया नाम धराया है, भगवती का रूप बनाया है। ज्ञानियों के मन को हरती है, प्राणियों को बेबस करती है। यह शक्ति मन भरमाती है, यह ममता में फंसाती है। यह जिस पर कृपा करती है, उसके दुखों को हरती है। जिसको देती वरदान है यह, उसकी करती कल्याण है यह।
यही विधा कहलाती है, अविधा भी बन जाती है। संसार को तारने वाली है, यही दुर्गा महाकाली है। संपूर्ण जग की मालक है, यह कुल सृष्टि की पालक है। ऋषि ने पूछा, राजा ने कारण तो बतलाओ, भगवती की उत्पत्ति का भेद हमें समझाओ। मुनि मेघा बोले, सुनो ध्यान से। मग्न निद्रा में विष्णु भगवान थे। आराम से शेष शैया पे वो असुर मधु कैटव वहीं प्रगटे दो। श्रवण मैल से प्रभु की लेकर जन्म, लगे ब्रह्मा जी को वो करने खत्म। उन्हें देख ब्रह्मा जी घबरा गए, लखी निद्रा प्रभु की तो चकरा गए। तभी मग्न मन ब्रह्मा स्तुति की कि इस योग निद्रा को त्यागे हरि। कहा, शक्ति निद्रा तू बन भगवती, तू सुहा तू अम्बे तू संपत्ति, तू सावित्री संध्या विश्व आधार है, तू उत्पत्ति पालन व संगार है। तेरी रचना से यह संसार है, किसी ने ना पाया तेरा पार है। गदा शंख चक्र पदम हाथ ले, तू भक्तों का अपना साथ सदा दे। महामाया तब चरण ध्याऊं, तुमरी कृपा अभय पद पाऊं। ब्रह्मा विष्णु शिव उपजाए, धारण विविध शरीर कर आए। तुमरी स्तुति की ना जाए, कोई ना पार तुम्हारा पाए। मधु के अटप मोहे मारन आए, तुम बिन शक्ति कौन बचाए। प्रभु के नेत्र से हट जाओ, शेष शैया से इन्हें जगाओ। असुरों पर मोह ममता डालो, शरणागत को देवी बचा लो। सुन स्तुति प्रगटी महामाया, प्रभु आंखों से निकली छाया। तामसी देवी नाम धराया, ब्रह्मा खातिर प्रभु जगाया। योग निद्रा के हटते ही प्रभु उखाड़े नैन, मधु के टप को देखकर बोले क्रोधित बैन। ब्रह्मा मेरा अंश है, मार सके ना कोई, मुझसे बल अजमाने को लड़ देखो तुम दोए। प्रभु गदा लेकर उठे, करने दैत्य संहार, पराक्रम में योद्धा लड़े वर्ष वो 5000। तभी देवी महामाया ने दैत्यों के मन भरमाए, बलवानों के हृदय में दिया अभिमान जगाए। अभिमानी कहने लगे, सिर विष्णु धर ध्यान, युद्ध से हम प्रसन्न हैं, मांगो कुछ वरदान। प्रभु ते कोतक कर रहे, बोले इतना हो, मेरे हाथों से मरो, वचन मुझे यह दो। वचन बाध्य वह राक्षस जल को दे कपार, काल से बचने के लिए कहते शब्द उच्चार। जल ही जल चहु ओर है, ब्रह्मा कमल विराज, मारना चाहते हो तो हमें तो सुनिए महाराज। वध कीजो उस जगह पे जलना जहाँ दिखाए, प्रभु ने इतना सुनते ही जांग पे लिया लिटाए। चक्र सुदर्श से दिए दोनों के सिर काट, खुले नैन रहे दोनों के, देखत प्रभु की बाट। ब्रह्मा जी की स्तुति सुन प्रगटी महामाए, पढ़े पाठ जो प्रेम से उसकी करे सहाय। शक्ति के प्रभाव का पहला ये अध्याय, चमन पाठ कारण लिखे सहजे शब्द बनाए। श्रद्धा भक्ति से जो करो शक्ति का गुणगान, रिद्धि सिद्धि नवनिधि दे करे दाती कल्याण। बोल सांचे दरबार की जय, माई मेरी सुचियाँ जोता वाली माता आपकी सदा ही जय। जयकारा शेरा वाली दा, बोल सांचे दरबार की जय।